Drop. रूल बनाना सरकार का काम है, तोड़ना हमारा। डैडी ਨੂੰ ਕਰਦਾ ਹੀ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ। डैडी देख ला। इंडिया में क्या चल रहा है? इंडिया में अपना नाम ही चल रहा है। पैसे कमाओ या वैसे कमाओ, खुश रहना है तो पैसे कमाओ। जी कैसे भूल गए आप कि ये बंदा वो करके दिखाता है जो ठानता है। तूने कहा था ना तेरी औकात क्या है, आज मुझे तेरा पूरा शहर जानता है। मैं बात नहीं करता ऐसे वैसों से, खरीदूंगा सालों को पैसों से। अरे पकड़ने की बात छोड़, अब उनको कोई टच भी नहीं कर सकता, समझे? ये देख असलियत। डैडी ਨੂੰ ਕਰਦਾ ਹੀ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ।